Good morning, all of you. Last class we discuss mean, two method of finding the mean, direct method and assumed mean method. Then we solve the question of one missing frequency and two missing frequency. Then we discuss exclusive or inclusive form. So we complete mean, measurement of central tendency. In a measurement of central tendency, mean, median and mode. Mean is complete. Today we discuss mode. Today we discuss mode. In class 9, you are already read mode of ungroup data. Ungroup data का जो mode है class 9 में आप लोग पढ़ चुके हैं. जो data ungroup data दिया हुआ उसमें सबसे ज्यादा बार जो number है वो mode होता है. Ungroup data का mode class 9 में पढ़ चुके हैं और उसका बस इतना ही पढ़ना था कि अगर कोई data है ungroup data है उसमें जो number बार बार repeat ज्यादा बार repeated है वो आपका mode होता था. In a class 10, we discuss mode of group data. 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 So mode is equal to mode of group data. So mode is equal to formula. So mode is equal to L plus F1 minus F0 divided by 2F1 minus F0 minus F2 into H. Mode is equal to L plus F1 minus F0, 2F1 minus F0 minus F2. Where L is equal to lower limit of L is equal to lower limit of the lower limit of the modal class. L is the lower limit of the modal class. H is equal to size of the class. H is equal to size of the class interval. H is equal to class interval. H is equal to class interval. And F1 is equal to frequency of the modal class. Frequency of the modal class. Sir, please side. Okay. लिखने के बाद हम side हो जाएंगे और एक बार आपको discuss भी कर देंगे.
F1 equal to frequency of the model class. F1 equal to frequency of the model class. F1 equal to frequency of the model class. And F0. F0 equal to frequency of the class preceding the model class. Frequency of frequency of the class preceding the model class. ठीक है, preceding the model class. And F2 is equal to frequency of the class, frequency of the class succeeding the model class. Succeeding the model class. इसको एक बार डिस्क्राइब कर देते हैं. शुरू में ऐड नहीं होते हैं, बाद में आप लोग तेजी से ऐड होते रहते हैं. टुडे टॉपिक इज मोड ऑफ ग्रुप डाटा. Mode is equal to L plus F1 minus F0 by 2F1 minus F0 minus F2 into H. ये जो नोटेशन है F1, F0, F2, ये सब आपको अलग अलग बुक में अलग अलग हो सकता है. हम लोग यहाँ पर NCERT को बेस मान करके तैयारी करते हैं. आप जो नोटेशन देते हैं हमेशा वही दीजिएगा, ताकि कोई कंफ्यूजन क्लास में कोई एग्जाम में ना हो. तो L मोड इज इक्वल टू L प्लस F1 माइनस F0 बाई 2F1 माइनस F0 माइनस F2 इनटू H. अब ये सब क्या होता है? L तो L जो होता है लोअर लिमिट ऑफ द मॉडल क्लास. जो आपका मॉडल क्लास होगा उसका लोअर लिमिट होगा. मॉडल क्लास क्या होगा ये आपको हम जब क्वेश्चन बताएंगे उसमें बताएंगे, आपको समझ में आ जाएगा. फिलहाल आप ये समझिए L इज इक्वल टू लोअर लिमिट ऑफ द मॉडल क्लास. L जो है लोअर लिमिट है मॉडल क्लास. L जो क्लास इंटरवल में जो मॉडल क्लास होगा उसका लोअर लिमिट है L. H साइज ऑफ द क्लास इंटरवल. क्लास इंटरवल का साइज, साइज का मतलब अपर लिमिट माइनस लोअर लिमिट. साइज H है साइज ऑफ द क्लास इंटरवल. देन F1, F1 इज फ्रीक्वेंसी ऑफ द मॉडल क्लास. F1 जो है मॉडल क्लास का फ्रीक्वेंसी है. F1 इज द फ्रीक्वेंसी ऑफ मॉडल क्लास. F1 क्या है? फ्रीक्वेंसी है मॉडल क्लास का. F0 क्या है? मॉडल क्लास से पहले वाले क्लास का फ्रीक्वेंसी. यानी F0 इज इक्वल टू फ्रीक्वेंसी ऑफ द क्लास प्रीसीडिंग द मॉडल क्लास. F0 इज इक्वल टू क्लास प्रीसीडिंग द मॉडल क्लास. एंड F2 क्या है? frequency of the class succeeding the model class. It means F1 है frequency model class का, F0 model class के पहले वाले का frequency and F2 model class के बाद वाला का frequency. इस formula को आप याद रखिएगा कि mode में हम लोग इस तरह से formula use करते हैं. कोई दिक्कत? ये फॉर्मूला क्लियर है? इसका जब क्वेश्चंस बनाएंगे तो और क्लियर होगा. इस फॉर्मूला को आप नोट कर लीजिए और इसको याद कर लेना है. डिस्क्रिप्शन बहुत जरूरी है. L, L क्या होता है? L लोअर लिमिट ऑफ द मॉडल क्लास. H साइज ऑफ द क्लास इंटरवल. F2 फ्रीक्वेंसी ऑफ द क्लास सक्सेडिंग द मॉडल क्लास. F1 फ्रीक्वेंसी ऑफ द मॉडल क्लास. F0 फ्रीक्वेंसी ऑफ द क्लास प्रीसीडिंग द मॉडल क्लास. ओके, इस फॉर्मूला को हमको नोट कर लेना है, समझ लेना है, याद कर लेना है.
Then after we discuss question one. एक्सरसाइज 14.2 क्वेश्चन नंबर 1, एक क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो हमको बोर्ड निकालने का प्रोसेस समझ में आ जाएगा. कैन इरेज बोर्ड, बोर्ड इरेज कर दें, बोर्ड इरेज कर दें. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन. क्लास इंटरवल गिवन है, तो क्लास इंटरवल है 55 से 55, 55 से 25, 25 से 35, 25 से 35, 35 से 45, 45 से 45, 45 से 55 और 55 से 65. क्लास इंटरवल फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी इज है गिवन, यहाँ पर नेम अलग है, एज है और नंबर ऑफ पेशेंट है, बट मैथमेटिकल मीनिंग फ्रीक्वेंसी 6, 11, 21, 23, 14, 5. फाइंड मोड, तो मोड इज इक्वल टू एल प्लस एफ वन माइनस एफ जीरो बाई टू एफ वन माइनस F0 minus F2, F1 minus F0, 2F1 minus F0 minus F2 into H. ये आपका फॉर्मूला है. You know that L is equal to lower limit of modal class. First we decide modal class. तो which frequency is greater, which class in modal class. सबसे ज्यादा frequency 23 की है, 23 के सामने का जो क्लास है ये आपका हो गया modal class. तो मोड वाले क्वेश्चन में फर्स्ट वी डिसाइड modal class, और modal class डिसाइड करने का तरीका है कि जिसका frequency सबसे ज्यादा होता है, greater frequency सबसे ज्यादा जो फ्रीक्वेंसी है उसके सामने वाले क्लास को मॉडल क्लास. जब एक बार डिसाइड हो गया कि मॉडल क्लास क्या है, देन एल इज इक्वल टू लोअर लिमिट, दिस इज द लोअर लिमिट ऑफ मॉडल क्लास, एल इज इक्वल टू 35. हियर वी राइट एफ जीरो, एफ वन एंड एफ टू. एफ जीरो, एफ वन मीन्स फ्रीक्वेंसी ऑफ मॉडल क्लास. Frequency of modal class 23. Frequency of modal class 23. F0, frequency of preceding the modal class. So preceding a pehle wale ka 21 and F2 succeeding the modal class 14. And H is equal to class size, upper limit minus lower limit. H is equal to 10. L is equal to 35. F0 is equal to 21, F1 is equal to 23, F2 is equal to 14 and H is equal to 10. ये हो गया, सारा नंबर आ गया. देन
mode is equal to L. L is 35 plus F1 23 minus F0 21 by 2F1 2 into 23 minus 2F1 minus F0 21 minus F2 14 into H is equal to 10. अब इसको सॉल्व कर देंगे आपका मोड फाइंड हो जाएगा। ध्यान से रखिएगा कि मोड में क्या आपके पास रहता है। मोड और वेरिएंट में जनरली आप लोग कंफ्यूज करते हैं। दिस इज इक्वल टू 35 प्लस 2 बाय 2 इनटू 10 बाय 46 माइनस 35. This is equal to 35 plus 20 by 11. 35 plus 1.8 something. This is for 36.8. Yeah, problem over here. 36.8. Any problem? मोड में किसी को प्रॉब्लम है? थर्टी सिक्स पॉइंट एट होगा। सॉल्व करके देखिए 36.8 होगा। बन गया क्या आंसर लाइन 36.8 और ओके। एनी प्रॉब्लम मोड फाइंड करने में किसी को दिक्कत? पेन इरेज बोर्ड बोर्ड इरेज करते हैं। यस सर। हम लोग एक और क्वेश्चन बनाते हैं मोड का, देन वी डिस्कस मीडियन। वन मोर क्वेश्चन और बनाते हैं मोड का, देन वी डिस्कस मीडियन। अगर किसी को समझ में नहीं आया होगा तो एक और क्वेश्चन बनाएंगे तो और क्लियर हो जाएगा।
ये क्वेश्चन नंबर वन था, नेक्स्ट वीक क्वेश्चन नंबर फाइव, ओके क्वेश्चन नंबर फाइव, क्वेश्चन नंबर फाइव, क्लास इंटरवल 10,000, 9,000, 4,000, 4,000, 5,000, 5,000 to 6,000, 6,000 to 7,000, and 7,000 to 8,000, 8,000 to 9,000, and 9,000, 10,000, 10,000, 11,000. Frequency 4, 18, 9, 7, 6, 3, 1, 1. ये आपका फ्रीक्वेंसी है. फर्स्ट वी डिसाइड मॉडल क्लास. सबसे पहले हम क्या डिसाइड करेंगे? मॉडल क्लास. तो ग्रेटर फ्रीक्वेंसी कौन है? सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी है एंड दिस क्लास इज मॉडल क्लास. 4000 टू 5000 इज मॉडल क्लास. देन वी डिफाइन एल. एल इज इक्वल टू लोअर लिमिट ऑफ द मॉडल क्लास 4000. Then H, class size of the model class, upper limit minus lower limit is 1000. And then we find F0, F1 and F2. इस sequence में लिख के find कीजिएगा तब गलत नहीं होगा. F1 का मतलब frequency of model class 18. F0 receiving the model class 4 and F2 succeeding the model class 9. Then mode is equal to L. L is 4000 plus F1. F1 is 18 minus F0 4 divided by 2F1. 2 into 18 minus 2F1 minus F0 4 minus F2 9 into H. H is equal to 1000. Then 4000 plus 4000 plus 4000 plus 18 minus 4, 14,000 by 36 minus 13. This is equal to 4000 plus 14,000 minus 23. Solve it and send the answer through chat. Okay. So
इन दिस मेथड यू फाइंड वेरी इजीली टू मोड. इस तरह से आप मोड को बहुत आसानी से फाइंड कर सकते हैं. Any problem? किसी को कोई दिक्कत है? 10E and 10F. Any student, any problem in mode? Any student, any problem in a mode? So you are find the mode easily. Board erase करते हैं. सबका हो गया. Board erase करते हैं. बोर्ड इरेज कर दें. किसी का बाकी है? ओके. यानी आप लोग मोड अच्छी तरह से समझ में आ गया है. नेक्स्ट है मीडियन. मीडियन ऑफ ग्रुप डाटा. मीडियन मीडियन ऑफ ग्रुप डाटा. अन ग्रुप डाटा का मीडियन लास्ट क्लास में हम लोग पढ़ चुके थे, स्टडी कर चुके थे. अभी हम लोग मीडियन ऑफ अनग्रुप डाटा को पढ़ेंगे. तो मीडियन ऑफ अनग्रुप डाटा के लिए जो फॉर्मूला यूज करते हैं मीडियन इज इक्वल टू एन प्लस एन बाई टू माइनस सी एफ डिवाइडेड बाई F into H. L plus N by 2. L plus N by 2 minus CF by F into H. Where L is equal to lower limit of median class. Where L is equal to lower limit of median class.
where L is equal to lower limit, of median class, L is equal to number of observation, CF का फुल फॉर्म होता है कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी, कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी, ऑफ क्लास प्रीसीडिंग, द मीडियन क्लास, क्यूम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी ऑफ क्लास प्रीसीडिंग द मीडियन क्लास, यानी मीडियन क्लास के एक पहले वाले क्लास का फ्रीक्वेंसी, एंड एफ इज इक्वल टू फ्रीक्वेंसी, ऑफ मीडियन क्लास, एफ इज इक्वल टू फ्रीक्वेंसी ऑफ मीडियन क्लास, और एच इज इक्वल टू क्लास साइज। ये आपका मीडियन का फॉर्मूला है और आपको ये दिमाग में सेट करना है कि मीडियन और मोड दोनों में क्या डिफरेंस है। बहुत बार हम लोग देखे हैं कि मीडियन क्वेश्चन में पूछा है, आप लिख भी रहे हैं मीडियन लेकिन फॉर्मूला यूज कर ले रहे हैं मोड का, और मोड फाइंड करने के लिए लिखा हुआ मोड और फॉर्मूला यूज कर ले रहे हैं मीडियन का, ये कंफ्यूजन हमेशा होता है, इसलिए इस पर ध्यान दीजिएगा। मीडियन इज इक्वल टू एल प्लस एन बाई टू माइनस सी एल by f into h, ये फॉर्मूला हो गया। फॉर्मूला में l लोअर लिमिट ऑफ मीडियन क्लास, n नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन, cf कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी ऑफ क्लास प्रीसीडिंग द मीडियन क्लास, एंड f फ्रीक्वेंसी ऑफ मीडियन क्लास, एंड h क्लास साइज। ये आपका फॉर्मूला हो गया। दोनों फॉर्मूला को आप याद कर लेंगे, चाहे वो फॉर्मूला मीडियन का है या मोड का है, इसी में आप ज्यादा कंफ्यूज करते हैं। मीन में कोई कंफ्यूजन नहीं है, मीन वाले फॉर्मूले में कोई कंफ्यूजन नहीं है, कंफ्यूजन है मोड और मीडियन में। इसको आप ठीक से याद कर लीजिए, ऑब्जर्व कर लीजिए। यहां पर जब हम मीडियन फाइंड करने के लिए नेक्स्ट क्लास में बताएंगे तो सबसे पहले ये बताना होगा कि कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी कैसे फाइंड करते हैं। फर्स्ट वी फाइंड द कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी, देन वी डिसाइड द मीडियन क्लास। तो नेक्स्ट क्लास में जब हम क्वेश्चंस बनाएंगे तब पहले हम लोग कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी को फाइंड करना सीखेंगे, और उसके बाद हम लोग मीडियन क्लास फाइंड करेंगे, और देन वी फाइंड ऑल द टर्म्स एल एन सी एम एफ एंड एच, एंड देन फाइंड मीडियन। एनी प्रॉब्लम? कोई प्रॉब्लम है तो बोलिए। कोई प्रॉब्लम है इसमें? कहीं कोई दिक्कत? बॉयज एंड गर्ल्स? नो सर। ओके, तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग मीडियन पढ़ेंगे। मीडियन का फॉर्मूला आज हम एक क्लास पहले बता दिए हैं, इसको आप पढ़ करके समझ करके आइए, तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग फिर पढ़ेंगे उसको। ओके, तो लेस देन वन मिनट बचा हुआ है, हम लोग मीटिंग को एंड करते हैं, कंक्लूड करते हैं यहीं पे कि आज हम लोगों ने मोड को
का फॉर्मूला को ड्राइव किए, फॉर्मूला को समझे, मोड बनाए, मीडियन के फॉर्मूला को ड्राइव किए, रिमेनिंग नेक्स्ट डे, नेक्स्ट डे हम लोग मीडियन को सॉल्व करेंगे। ओके, गुड बाय।